नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप खांसी का इलाज कैसे कर सकते हैं, वो भी अपने घर पे मिलने वाली आम चीज़ों से। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर करें। अगर आप बेल आइकन पर क्लिक नहीं करते हैं तो हमारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलेगी। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही हैं, बरसात का मौसम हो या फिर सर्दियों का मौसम हो, इस मौसम में खांसी जुकाम होना आम बात है। खांसी जुकाम लगभग सबको हो ही जाता है, लेकिन कई लोगों को खांसी बहुत टाइम तक रहती है। और खांसी भी दो टाइप की होती है दोस्तों, एक सूखी खांसी और एक गीली खांसी। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ गीली खांसी के बारे में। गीली खांसी में क्या होता है दोस्तों, कफ निकलता है बहुत ज़्यादा। तो उस टाइप की खांसी को दूर करने का आज मैं आपको एक उपाय बताऊँगा। इस उपाय को आप अपनाइए और अपनी खांसी को दूर कीजिए। तो सबसे पहले दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें आपको शहद की ज़रूरत पड़ेगी। ये हमारे पास पतंजलि का शहद है, आप भी ले सकते हैं, मार्केट में अवेलेबल है। और शहद के अलावा आपको चाहिए होगा प्याज और गर्म पानी। तो दोस्तों, आपको करना क्या है, सबसे पहले ये प्याज लेना है, मीडियम प्याज, और इसको छील करके काट लेना है अच्छी तरह। और उसके बाद आपको क्या करना है, 1 गिलास पानी लगभग गर्म करना है, ठीक है दोस्तों। और गर्म पानी में प्याज डाल देना है। उसके बाद आपको करना क्या है, एक आधा कटा नींबू लेना है और उसको इस गर्म पानी में डाल देना है। और उसके बाद आपको 5 मिनट तक गर्म करने के बाद इस पानी को निकाल लेना है। फिर आपको इसमें शहद मिलाना है और 5 मिनट तक फिर छोड़ देना है। जैसे ये ठंडा हो वैसे ही आपको इसको पी लेना है। और बिल्कुल बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं होने देना है इसको, गुनगुना हो जाए तब आप इसको पी सकते हैं। ऐसा आप दिन में 2 से 3 बार कीजिए और आपकी जो खांसी है, गीली खांसी, वो पूरी तरह से दूर हो जाएगी। और आपको जो कफ की प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा कफ आता है, वो सारी की सारी प्रॉब्लम आपकी दूर हो जाएंगी। तो प्याज वैसे भी बहुत अच्छा होता है दोस्तों खांसी जुकाम में, और ये शहद भी बहुत लाभदायक होता है। जैसा कि आप जानते हैं, शहद गर्म होता है, तो बरसात और सर्दियों के मौसम में इसको खाने से आपको बहुत फ़ायदा होगा। और साथ ही दोस्तों, अगर आप इस नुस्खे का इस्तेमाल करेंगे कि तो आपकी जो श्वास नली है उसकी भी काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगी। और इसके अलावा आपको खांसी जुकाम भी दूर रहेगा। आपकी इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होगा इससे, और आपकी इंटरनल जो पावर है वो इससे बढ़ेगी। तो आज की वीडियो में मैंने आपको बताया कि कैसे प्याज, शहद और गर्म पानी के साथ थोड़ा सा नींबू मिलाने से आप एक नुस्खा तैयार कर सकते हैं, जो आपकी खांसी में और आपकी बलगम को दूर करने में मददगार होगा। तो उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।